Hello guys, so welcome back to another gameplay video of Granny Chapter 1. मैं आ गई हूँ वापस Granny Chapter 1 लेके एंड टुडे नो चैलेंज मोड। हाँ, बहुत चैलेंज मोड खेल लिया गाइस, इसलिए मुझे आज थोड़ा सा फ्रीली खेलना है, थोड़ा रिलैक्स होके खेलना है, थोड़ा टेस्ट करना है खुद को कितना आगे बढ़ whatever। तो लेट्स स्टार्ट। यहाँ पे नहीं है बुक और प्लीज ग्रैनी भी यहाँ पे मत हो, है नहीं है। एंड यहाँ पे कीज भी नहीं है। ओके, ग्रैनी तो आसपास भी नहीं है। क्या आप लोग को पता है गाइस, मैंने अगर आप लोग डेली मेरे वीडियोस देखते हो तो आप लोग पता होगा कि मेरा माइक ना बहुत पहले खराब हो गया था। एंड चलो भाई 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 एंड सच बात ये है कि मेरा माइक अभी तक ठीक नहीं हुआ। आई मीन मैंने खरीदा ही नहीं है, क्योंकि वो क्या ही बोलूं मैं, दुख भरी कहानी। पर नो, आई डोंट हैव माय माइक एंड मैं जाऊंगी यहाँ पे जब ग्रैनी आएगी तब। इसीलिए गाइस अच्छा साउंड क्वालिटी नहीं हो सकता है, आई नो, पर प्लीज थोड़ा एडजस्ट कर लो। जब मौका मिलेगा मैं जरूर खरीदूंगी। ओके, ओ यहाँ पे, हाँ मैं देखा ही नहीं, ये देख के भी नहीं देखा। ओके, एक जगह पे बहुत टाइम नहीं रह। जब भी मैं बोलती हूँ ना कि ग्रैनी आ जाएगी या फिर एक जगह में ऐसा कुछ बोलती हूँ, उसी टाइम मतलब सेकंड भी नहीं लेते, उसी टाइम मर जाती हूँ। ओह माय गॉड। खैर, डे 2 आ गया। शायद मैं इतना अभी इम्प्रूव नहीं कर रही हूँ गेम पे, क्योंकि मैंने बहुत टाइम से अच्छे से नहीं खेला है ना। पहले तो पूरा 30 मिनट्स 40 मिनट्स इवन 50 मिनट्स तक भी गया है मेरा वीडियोस पूरा कंप्लीट किया या फिर पूरा अपना 100% दिया था। पर अभी नहीं करती क्योंकि आप लोग बोलते ही नहीं, कमेंट से नहीं करते। मैं बेकार में क्यों मेहनत करूँ अगर आप लोग नहीं देखोगे तो। इसीलिए आप लोग बोलो। ओ शिट, मेरा ही गलती था, मैं मानती हूँ, मैंने आगे नहीं देखा। फाइन। एक बात बोलूँ और कि मैं ना अगर वो करती हूँ ना, अभी ना वॉइस ओवर देके खेलती हूँ तो वो अच्छा होता है। अब नहीं मानोगे, अभी देख लो, अभी मैं पूरा फोकस करके बिल्कुल नहीं बोलूँगी, ठीक है? अभी देख लेना मैं जल्दी मरती हूँ या नहीं मरती हूँ, और जब मैं मरूंगी तभी वॉइस दूंगी। चलो देखते हैं।
हाय ग्रैनी, आप कैसे हो? ओह नो, मर गई बेचारी। पर 1 मिनट के लिए मरी, इसलिए बुरा नहीं लगता मुझे इसके लिए। 1 मिनट के लिए भी मरता है क्या कोई? तो हाँ, मैंने बोला था वॉइस नहीं दूंगी, पर दे रही हूँ बिकॉज मैंने ग्रैन को लॉक कर दिया है। और अभी तक तो आई थिंक मैंने दिखा दिया होगा आप लोगों को कि अगर मैं वॉइस नहीं देती हूँ ना, तो मैं ज्यादा कंसंट्रेट कर पाती हूँ। तो आप लोग भी मुझे बोले कि मैं वॉइस ओवर दे के खेलूं या कंसंट्रेट करके बिना वॉइस दे के खेलूं, ये बस मुझे बोलिए, ठीक है? वैसे आप बोलते बोलते तो कुछ नहीं हो, फिर भी मैं रिक्वेस्ट कर ही देती हूँ। बाकी आप लोग का मर्जी है। ओके, कटिंग प्लायर्स। हैमर इज इम्पोर्टेंट, वेरी इम्पोर्टेंट। अब इसके लिए इसके पास तो कुछ नहीं होगा, ये रख देती हूँ। यहाँ पे चेक किया था, राइट? ओके। यहाँ पे ओके कोड है। ये क्या है? अरे 1 मिनट हो गया। 1 मिनट कैसे हो गया भाई इतना जल्दी? आई डिडंट फील इट। ना मैं क्या करूँ? मुझे मार दिया। ओके चलो गाइस, आज का वीडियो भी यहाँ पे रैप अप करते हैं, बिकॉज मैं इतना अच्छा नहीं खेल रही हूँ, मुझे पता है। और मैं फोकस करने से मतलब बिना वॉइस ओवर देके एक्चुअली एक प्रॉब्लम भी है। मैंने जैसे आप लोग को बोला ना कि मेरा माइक खराब हो गया है, तो इसलिए मुझे फ़ोन से मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, मतलब डायरेक्टली। तो फ़ोन थोड़ा ज़्यादा मतलब मेरे आँखों के पास लेना पड़ता है, तो मैं अच्छे से स्क्रीन में नहीं देख सकती हूँ, वो भी एक प्रॉब्लम है। तो इसीलिए हो सकता है। आप लोग प्लीज़ मुझे बोलिए कमेंट में कि मैं वॉइस ओवर नहीं देने से भी आप लोग देखोगे या फिर वो प्रेफर नहीं करोगे आप लोग। तो अब मैं नेक्स्ट वीडियो अकॉर्डिंगली लाऊंगी। तो हाँ, बस यहाँ तक ही था आज का वीडियो गाइस। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।